को दिखाई दे रहा है ये बंद जो है साइड पे ब्राउन ब्राउन सा, बिल्कुल है। ठीक है। अब देखिए आप, हाँ नज़र आ रहे हैं ठीक है, चारों। अब ये और अब इसमें आप डिफरेंस करेंगे आपको पता चल जाएगा। ये बंद है ये देखिए और छोटा बंद भी जमा हुआ है। ऑलराइट। ये देखिए फॉर एफिशिएंट नहीं करेंगे। हाँ क्वालिटी